एक समय की बात है, एक मोटू राजा अपने शाही बगीचे में बैठा था। वह सारे पेड़ों से फल तोड़ तोड़ कर खा रहा था, लेकिन फिर भी उसका पेट नहीं भर रहा था। फिर वह महल के सिंहासन पर बैठा और पेट पकड़ते हुए बोला, मुझे और चाहिए। उसने गुस्से में तोते को बुलाया और आदेश दिया, जा और फल लेकर आ। बेचारा तोता डर गया और दूर दूर से ढेर सारे रंग बिरंगे फल लाकर मोटू राजा के सामने रख दिए। राजा लालच में सब खा गया और उसका पेट भर गया, लेकिन थोड़ी ही देर बाद उसके पेट में भयंकर दर्द होने लगा। वह तड़पने लगा और गुस्से में चिल्लाते हुए तोते को भगा दिया। बेचारा तोता आंसू भरी आंखों से उड़ गया और महल से दूर एक पेड़ की डाली पर बैठकर रोने लगा। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।